जब आप अपनी गर्दन को क्रैक करते हैं तो यह आपके जोड़ों को हिलाने के लिए मजबूर करता है, जिससे तरल में छोटे हवा के बुलबुले फट सकते हैं जो उस पॉपिंग ध्वनि को उत्पन्न करते हैं। लेकिन अगर आप अपनी गर्दन को बहुत जोर से मोड़ते हैं तो आप रक्त वाहिका की परत को फाड़ सकते हैं। कभी कभी यह फटना रक्त थक्का बनने का कारण बन सकता है, जो फिर आपके मस्तिष्क की ओर बढ़ सकता है। वहां पहुंचने पर थक्का रक्त प्रवाह को अवरुद्ध कर सकता है और स्ट्रोक का कारण बन सकता है।